हेलो दोस्तों, मेरे पास आई है। देखिए, ये DS6 का हीरो एक्सट्रीम बाइक। तो मैंने ऑलरेडी ये हेड रिमूव कर लिया। तो ये गाड़ी का जो प्रॉब्लम है, देखिए मैंने दिखा रही है। ये पिस्टन का ऊपर कितना गंदी हो रही है और ये जो पिस्टन कितना हिल रही है, मैंने हिला चुकी हो। देख रहे हैं आप लोग। ये बाइक का पहले बात जो है, ये इंजन ऑयल ख़त्म होने के बाद ये प्रॉब्लम है। ये सिलेंडर पिस्टन सीज मार रहे हैं। दोस्तों, अगर आप लोग देख सकते हो तो ये जो पिस्टन सिलेंडर है, मैंने आउट करके आप लोगों को दिखा दूंगा। देखिए फ्रेंड्स, ये जो सिलेंडर है कितना खींच जा रही है। तो ये इंजन ऑयल ख़त्म होने के बाद ये प्रॉब्लम है। बाइक का जो ये साउंड है, साउंड बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो अगर आप बाइक चलाते हो क्या, तो एक बात हमेशा याद रखना। तो बाइक का जो इंजन ऑयल है, ये इंजन ऑयल हमेशा चेक करना। तो फ्रेंड्स, चैनल पे अगर नया हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाला जो वीडियो वो सबसे पहले आपको पास नोटिफिकेशन भेजेगा। थैंक यू।